आज हम लोग इस ट्रैक्टर के पीछे के दोनों बड़े टायर्स को निकालेंगे और निकालने के बाद इस पिकअप के टायर को उसमें लगाएंगे और देखेंगे कि आखिर ये ट्रैक्टर चलता है या फिर नहीं। और इस वीडियो को पूरा क्रेडिट हमारे दिलराज भाई यानी कि मिस्टर इंडियन हैकर और उनकी टीम को जाता है। जब तक वो लोग इस एक्सपेरिमेंट को कर रहे हैं तब तक अब आपको क्या करना है, इस वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है। बस इतनी छोटी सी तो बात है यार। हमारा ये ट्रैक्टर पूरी तरीके से बनके तैयार हो चुका है। देखने में बड़ा लाजवाब लगता है। अब ये देखना है कि या फिर ये चलता है या फिर नहीं।